My name is Shefali, and I'll be teaching a class 12 topic, Bricks, Weeds and Bones, the Harappan Civilization. Basically, as we know, like Harappan Civilization is known for being one of the world's earliest civilizations. So as we know, it was mainly based on near the areas of Gujarat, Rajasthan, Pakistan, near the, as we also know, call it the Indus Valley Civilization. So starting with like one of, mostly what we know for about this ancient civilization is mainly through what archaeologists have discovered through excavation, and also through basically like, you know, technologies like going through the remains and maybe carbon dating and stuff like that. So basically uske through in sab cheezon ke through unhone is civilization ko study kiya tha, and jo matlab uske jo ne structures mile the, and unhone iske through piece karne की कोशिश किया था कि लोग वहाँ के कैसे रहते थे, खाते थे, किस टाइप के मतलब वहाँ के क्राफ्ट कैसे पाए जाते थे, तो वहाँ की पॉपुलेशन किस टाइप की थी, एंड उसको उन्होंने इंटरप्रेट करने की कोशिश कर रखी है. तो कल्चर बेसिकली यहाँ पे किस चीज को रेफर करता है, इसमें जो अगर हम इफ कम टू द टर्म्स, तो कल्चर बेसिकली एक डिस्टिंक्टिव सेट ऑफ आइटम्स को रेफर करता है, मतलब जो एक सर्टेन टाइप के हैं, दे हैव अ डिस्टिंक्टिव स्टाइल टू देम, एंड वो यूजुअली एक सर्टेन कन्फाइंड ज्योग्राफिकल एरिया में पाए जाते हैं, मतलब बेसिकली दे आर अ सेट, देन दे आर फाइंड इन अ सर्टेन ज्योग्राफिकल एरिया, एंड ऑल्सो मतलब यूजुअली दे आर ऑफ अ सिमिलर टाइम पीरियड. So, मतलब that is the whole collection of the objects that is referred to as culture. And also Harappa basically Harappan civilization derives its name from Harappa. Harappa basically pehli site thi which was discovered, and the civilization basically, as we know, lasted from 2600 BC to 1900 BC. So, as we know, it's a really ancient civilization, and also it's basically based on the first site that was ever found, Harappa. Although it's not the biggest or the most prominent site, but this was what it was named after. Starting from the beginning, when archaeologists started to go through the remains and the excavations they found, so they found that they, basically the whole civilization's timeline could be divided into approximately three parts. Basically, first was like the early Harappan civilization, which obviously like came first, and it was not basically there were like some time breaks in between, as we later found out. Then there's also what they call as the mature Harappan civilization, and there was also the late Harappan civilization, basically which was near jo thoda end ki taraf tha. Later civilization. तो इसमें हमने जब और जब हमने लोगों ने और इसका स्टडी किया, तो देन दे फाउंड आउट कि जैसे मतलब देर वर एविडेंस की बहुत ब्रेक्स थे इनके बीच में, ऑल्दो कुछ कुछ काफ़ी सारे फीचर्स सेम थे, जैसे जो जो लेटर हरप्पन सिविलाइजेशन फाइंड की गई थी चीज़ें, काफ़ी बार ये था कि जो सिविलाइजेशन लेटर वाले जब आए थे, तो दे वर ऑल्सो इन बेस्ड इन द सेम सिमिलर जो सिमिलर साइट्स थे वहीं पर ही मतलब बेस्ड थे, एंड काफ़ी बार सेम लैंड्स में भी उन लोगों ने अपना नया पार्ट ऑफ सिविलाइजेशन बनाया था. और सो उन लोगों ने एक ये भी चीज़ किया था, जैसे काफ़ी बार कल्चरल डिफरेंसेस उतने ज़्यादा नहीं थे, दे बेसिकली लाइक एट द सेम फूड, सिमिलर कल्चर उतना चेंज नहीं हुआ वैसे. और सो ये भी था कि उनके काफ़ी सारी चीज़ें जैसे तो लोग एंड मतलब सोसाइटी का सिस्टम, वो सब उसमें ज़्यादा कोई बदलाव नहीं थे, बट हमें ये पता था कि देर वॉज अ कंसिडरेबल टाइम गैप, क्योंकि जैसे इट वॉज एविडेंस बाय जैसे कुछ कुछ चीज़ें जो पाई गई थी जब लोगों ने और उसमें रिसर्च किया एंड और ज़्यादा लोगों ने डिग आउट किया, जैसे देर वर एविडेंस इन द फॉर्म ऑफ बेसिकली देर वर लाइक लार्ज स्केल बर्निंग, बेसिकली यूजुअली जो बर्न के जो रिमेन्स, बेसिकली जो बर्न एशेज, उन सब के जो रिमेन्स होते हैं, ऑब्वियसली उन चीज़ों को स्टडी करके उन्हें पता चल गया था कि लार्ज स्केल बर्निंग हुई थी, कि मतलब बहुत बड़े स्केल में चीज़ें जलाई गई थी, एंड मतलब जैसे पुराने जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, पुरानी सिटीज होती हैं, वो सब जले हुए पाए गए थे, उनके रूइंस, वो सब चीज़ें भी सॉइल से मिक्स पाई गई थी, तो उससे इन लोगों ने डिड्यूस किया था कि लार्ज स्केल बर्निंग्स उन्होंने अपने पुराने वाले स्ट्रक्चर्स, पुराने वाली सिविलाइजेशन के लिए किए थे. ऑल्सो
लार्ज स्केल बर्न के अलावा ऑल्सो देर वॉज एविडेंसेज ऑफ मास अबैंडनमेंट. मास अबैंडनमेंट इन द सेंस कि काफ़ी सारे लोग मतलब एक साथ एक जगह से जब निकल जाते हैं तो उस मास अबैंडनमेंट उस चीज़ को रेफर करता है. तो जैसे काफ़ी सारे पुराने स्ट्रक्चर्स थे जो वैसे के वैसे छोड़ दिए गए एंड उनमें एविडेंस ये पाया गया कि मतलब काफ़ी टाइम से लोग वहाँ रहे नहीं थे. और ये भी कि मतलब लोगों ने इतने सारे लोगों ने छोड़ के वो दूसरे सिविलाइजेशन की तरफ दूसरी जगह सेटल होने के लिए निकल गए जो बाद के जो लेटर स्टेजेस में पाया गया था. सो बेसिकली सो सिंस एज यू नो कि कल्चर अब जैसे रेफर करता है बेसिकली पूरे एक सर्टेन सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स को. Also, Harappa civilization is based on the name of the first site that was found. And also, ki main cheez yaad rakhni ki inme there were mainly the divisions the. Also, Harappan civilization is not to be confused by any of them. Aur ye bhi tha ki jo inme se kabhi bhi even though alag alag phase mein divide ho sakte hain but inme bahut similarities thi. Jaise jo land tha ya fir jo structures the and matlab more or less log similar lifestyle, similar transportation, wo sab cheez jo log follow kar rahe the. एंड इस चीज़ का हमें एविडेंस कैसे पता चला कि देयर वाज अ चेंज क्योंकि बिकॉज ऑफ लार्ज स्केल बर्निंग्स मास अबैंडनमेंट जिसके एविडेंस आर्कियोलॉजिस्ट एंड रिसर्चर्स हम लोगों ने फाइंड आउट किए थे. अब सब्सिस्टेंस स्ट्रैटेजीज, व्हाट डज सब्सिस्टेंस मीन, सब्सिस्टेंस का मतलब क्या है, सबसे पहले उसमें आता है. तो सब्सिस्टेंस का वैसे मतलब लिटरली मीनिंग ये होता है कि मतलब सर्वाइव करने के लिए जो जरिए होता है, व्हाट यू नीड फॉर सर्वाइवल. तो बेसिकली सब्सिस्टेंस का वही पर्पस है कि सर्वाइवल के लिए क्या चाहिए होता है, अपने लिए मतलब आप कैसे मतलब यू नो सेल्फ डिपेंडेंट हो सकते हो कि आपको किसी पर डिपेंड ना करें अपने रिसोर्सेज, अपनी लिविंग लाइवलीहुड उस चीज़ के लिए. तो सब्सिस्टेंस की स्ट्रैटेजीज इन सिविलाइजेशंस की क्या थी उस पर आते हैं. तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ सब्सिस्टेंस का सबसे नंबर वन पार्ट होता है वो यूजुअली होता है फूड, क्योंकि एज वी नो जो फूड होता है जैसे रोटी, कपड़ा, मकान, तो इट इज़ वन ऑफ द मेन थ्री रिक्वायरमेंट्स जो किसी भी इंसान को चाहिए होती है डिस्पाइट वो कोई भी मतलब कोई भी एरा का हो और मतलब डिस्पाइट ऑफ एज, रेस, जेंडर, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं. तो फूड इज एन एसेंशियल पार्ट ऑफ दिस डिस्कशन जो सब्सिस्टेंस स्ट्रैटेजीज के अंडर आता है. बेसिकली हेयर स्पेसिफिकली रेफरिंग टू फूड. अब फूड का मेन वहाँ से कहाँ से आता है, जैसे इन लोगों का मेनली उस टाइम में क्या खाते थे. अब जब साइंटिस्ट ने और रिसर्च किया तो दे फाउंड कि यहाँ पे काफ़ी सारे पुराने जैसे क्रॉप्स उन सब के रिमेन्स पाए गए थे. दे कुड फाइंड कुछ एविडेंस थी कि वहाँ लोग कुछ इनकी सर्टेन टेक्नोलॉजीज ये यूज़ करते थे. तो उसके बारे में भी हम आगे जानते हैं. जो प्रोड्यूस था बेसिकली जो लोग वहाँ के खाते थे मोस्टली क्या खाते थे, उस जैसे आजकल के लोग हैं वैसे वो भी मोस्टली एनिमल एंड प्लांट प्रोड्यूस बेसिकली कंज्यूम करते थे. तो जैसे कमिंग टू प्लांट प्रोड्यूस, उसमें एज यू नो कि जैसे क्रॉप्स वो सब उस सब के एविडेंस बहुत पाए गए थे जिसमें मेन स्पेसिफिकली जैसे ग्रेन्स में भी जैसे कह सकते हो बार्ले, चिकपी, दैट्स बेसिकली छोले हुए और मतलब जैसे एंड देयर वाज आल्सो थिंग्स जैसे और ऑब्वियसली जो स्टेपल फूड टाइम में उनके लिए वीट था. उस टाइम में राइस एक्चुअली रेयर होता था. तो जैसे यूजुअली वर्ल्ड में ज़्यादातर अब देखोगे तो इवन टिल डेट जो स्टेबल फूड होता है इधर इट्स राइस जैसे थोड़ा एशिया में ज़्यादा प्रेवलेंट है या फिर इट्स इधर वीट बेस्ड जैसे ब्रेड, रोटी, ये सब. तो उस टाइम में लोगों के लिए मेनली उनका स्टेबल फूड प्रॉब्ली वीट ही रहा होगा. जैसे आजकल जैसे नॉर्थ इंडिया की तरफ ज़्यादा वीट का मतलब वीट इज मोर कंसिडर मोर ऑफ अ स्टेपल फूड अनलाइक. और उनके लिए राइस काफ़ी रेयर था मतलब वो कम पाया जाता था एंड उसके मतलब एविडेंसेस भी कम थे एंड मतलब प्रोबेबली मे बी इट सिंस इट वाज रेयर तो मोस्टली जो रिचर लोग होंगे वो खाते होंगे एंड रादर देन कि सब लोगों के लिए वो स्टेपल फूड है जो उनको नेसेसरी चाहिए होता है हर मील में, उसके बदले मतलब वीट वॉज मोर ऑफ अ स्टेपल फूड. और अपार्ट फ्रॉम जो प्लांट प्रोड्यूस मैंने मेंशन किया कि वो एनिमल प्रोड्यूस भी खाते थे. तो एनिमल प्रोड्यूस में जैसे मोस्टली से आता है हो गया जैसे फिश और फिश के अलावा जैसे ऑल्सो जैसे वो फाउल दैट इज जो चिकन होता है वो भी खाते थे. उसके भी मतलब उनके भी जैसे उन एनिमल्स के भी रिमेन्स एंड वो सब पाए गए थे कि वो एविडेंस की उनको लोग कंज्यूम करते थे. ऑल्सो अपार्ट फ्रॉम जस्ट ईटिंग द मीट ये भी था कि जैसे काफ़ी सारे डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स के भी एविडेंस पाए गए थे. जैसे डोमेस्टिकेटेड जैसे मोस्टली कैटल जैसे गाय, बकरी, शीप, गोट,
एक्सेट्रा, मतलब उस टाइप के भी डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स के रिमेन्स पाए गए हैं, तो प्रोबेबली ऑब्वियसली उनसे भी वो उनको मतलब उनको जैसे प्रोबेबली दे सम ऑफ दोज पीपल माइट हैविंग, जैसे इनका पेस्टोरल मतलब लिविंग हुड होगा, या फिर कुछ लोग जैसे पोल्ट्री उसमें बिजी होंगे, तो उधर से एविडेंट है कि उनके काफ़ी सारे से जो प्रोड्यूस है वो सब एनिमल से भी आता था, एंड उन्हें प्रोबेबली पता था कि किस टाइम से मिल्क एग्ज ये सब भी वो प्रोबेबली कंज्यूम करते होंगे। ऑल्सो एक और जो इंटरेस्टिंग जो एविडेंस ऑफ एनिमल वी कांट एग्जैक्टली से प्रोड्यूस मे बी, बट जो पाए गए थे वो एक और थे, दे आर नॉट डोमेस्टिकेटेड, बट जैसे एनिमल्स जो हंट किए गए थे, जैसे बोर और या फिर घड़ियाल, उस टाइप के एनिमल्स के भी रिमेन्स वहाँ पे पाए गए थे। तो बेसिकली इट्स नॉट क्लियर अभी भी कि वो या फिर मतलब जो वहाँ के जो रेजिडेंट्स थे उन लोगों ने इनको हंट करके मतलब लाए थे, या फिर मतलब उन्होंने किसी और हंटिंग कम्युनिटीज जो मेबी उस एरिया में होंगे उनसे खरीदा था। तो इट्स काइंड ऑफ नॉट क्लियर कि इनके प्रोक्योरमेंट में एग्जैक्टली क्या मतलब क्या एग्जैक्टली रोल था हरप्पन का, बट प्रोबेबली वो भी इनको भी शायद से इनके मीट के लिए ही वो लोग हंट हर मतलब कंज्यूम करते होंगे। ऑल्सो तो एज यू कैन सी इट इज अ गुड मिक्सचर ऑफ एनिमल एंड प्लांट प्रोड्यूस, तो इट्स वेरी सिमिलर जो अभी भी लोग खाते हैं, जैसे मतलब यू नो ग्रेन्स खाना, वीट खाना, एंड मतलब जैसे कैटल और डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स जैसे जो फाउल फिश इन सबको कंज्यूम करना जो अभी भी प्रेजेंट डे लोग में खाते हैं। तो एज वी कैन सी कुछ कुछ चीज़ें काफ़ी सारी मतलब अभी भी सिमिलर है, एंड ओवर द टाइम मतलब फूड हैबिट्स ज़्यादा चेंज नहीं हुई हैं। कमिंग टू एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजीज, अब इस टाइम में इसने अब इम्पोर्टेंट बात दिया था कि अब सिंस वी हैव मेंशन ग्रेन्स, तो ऑब्वियसली ग्रेन्स को ग्रो करना पड़ता है, कल्टीवेट करना पड़ता है, तो उसमें और चीज़ें भी होती है, जैसे जो जो सॉइल होता है कि उसकी क्वालिटी कैसी है, या फिर जो मतलब जैसे उसमें जो टेक्नोलॉजीज यूज हो रही है, जैसे क्या प्लो यूज हो रहा है, क्या इरीगेशन के लिए क्या तुम्हारे पास टेक्नोलॉजी है, तो दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसमें सबसे पहले एक और चीज़ ये आती है कि एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजीज में कि सबसे पहले जो देवर सब एविडेंस कि हाँ कि इन लोगों को जो डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स हैं जैसे बुल्स उनको इनको यूज करना आता था फॉर द सेक ऑफ कल्टीवेशन, क्योंकि देवर एविडेंस ऑफ टेरा कोटा डॉल्स फिगर्स ऑफ अ प्लो एंड अ बुल दैट वॉज फ्रॉम टेराकोटा, जो मतलब वो लोग जो क्राफ्ट में स्पेसिफिकली जो बनाते हैं टेराकोटा से वाले फिगर्स पाए गए थे। एंड यूजुअली जिस टाइप के फिगर्स होते हैं वो जो आर्कोलॉजिस्ट होते हैं, हिस्टोरियंस होते हैं, यूजुअली इससे उनको आइडिया पता चल जाता है कि उस टाइम में क्या मतलब लोगों को क्या चीज़ें पता थी, क्या चीज़ यूज हो रही थी। तो दे हैव फाउंड एन एविडेंस की एक प्लो एंड एक बुल का मतलब बेसिकली बुल दे कुड क्लियरली अंडरस्टैंड कि वो उसको कल्टिवेशन के लिए यूज करते होंगे, तो उन्हें पता था, एंड प्लो का वो यूज करना शुरू हो गए थे टू टर्न ओवर द सॉइल की मतलब चीज से सीड डालना, एंड मतलब सॉइल को ब्रेक करने के लिए जब वो चाहिए होता है फार्मिंग के लिए उस चीज के लिए उन्होंने प्लो यूज करना शुरू कर दिया था। तो इसमें और मोस्टली इट वॉज फाउंड इन चोलिस्तान एंड बनावली, बनावली बेसिकली इन नियर हरियाणा, प्रेजेंट डे हरियाणा, वहाँ पे ये सब पाए गए थे। तो एज यू नो कि उनको मतलब इस चीज़ इस टेक्नोलॉजीज के अवेयर थे कि इनको एम्प्लॉय कर पाते थे उस टाइम में, तो सिंस ऑब्वियसली उन्हें फ्लो एंड बुल के बारे में पता है, तो ऑब्वियसली फिर फ्लो फ्लीट के भी एविडेंस होंगे, एंड देयर वाज एविडेंस कि एक फ्लीट जिसको फ्लो कर रखा था उसका भी एविडेंस पाया गया था। इट वॉज इन काली बंगन इन राजस्थान।